दोस्तों स्वागत है सोनी अलाइनमेंट अपनवाड़ा में। आज हम बात करने वाले हैं मिस फायर के बारे में। आज मेरे पास गाड़ी आई है डटसन गो प्लस में। इसमें दोस्तों ये प्रॉब्लम था कि चलते चलते ये हिचकोले मार रही थी। ऐसा लग रहा था कि ये लोड ले रही है, पिकअप नहीं बना रही है। तो मैंने इसको स्कैन करा है। दोस्तों यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि वीडियो पसंद आएगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, इसको स्कैन करा है। देखिए ये भी बता रही है सिलेंडर 2 मिसफायर डिफेक्टेड। अब चलिए दोस्तों इसमें देखते हैं अपन। बोनट खोलते हैं। बोनट खोलने के बाद ये वाला जो मैंने कॉइल है इसको थर्ड वाले में लगाया और थर्ड वाले को सेकंड में लगाया। अब हम देखेंगे कि यदि ये प्रॉब्लम थर्ड में आता है, ये अभी तक ये बता रहा था कि सेकंड वाला ख़राब है, मिसफायर कर रहा है। यदि ये थर्ड में आता है तो दोस्तों ये जो कॉइल है वो ख़राब रहेगी। अपन अब देखते हैं। इसको मैं कस लेता हूँ पहले। यदि दोस्तों इसमें भी यदि ये सॉल्व नहीं होता है आप लोगों की गाड़ियों में, तो आप इसमें करंट, वोल्ट और अपना अर्थ वगैरह देख सकते हैं, सिग्नल देख सकते हैं। यदि इसके बाद भी प्रॉब्लम जाती है तो दोस्तों जिस कॉइल में प्रॉब्लम आ रही है, जैसे सेकंड में परमानेंट बता रहा है, तो यदि वही दिक्कत बता रही है तो उसमें हेड अपन में खोल के काम करना पड़ेगा। अभी मैंने इसमें कपलर लगा दिया है। कपलर लगाने के बाद दोस्तों ये देख रहे हैं अभी वही बता रहा है। इसको अपन क्लियर कोड करते हैं। अब अपन बैक करते हैं, रीड कर लेते हैं एक बार। जीएम में गए, अभी कोई फॉल्ट नहीं दे रहा है। अपन अब ट्रायल पे चलते हैं। ट्रायल में आप पता चलेगा कि एग्जैक्ट रीज़न क्या था। यदि प्रॉब्लम होगा तो कॉइल प्रॉब्लम होगी तो थर्ड में प्रॉब्लम बताएगा, मिसफायर बताएगा। ये भी अपन ट्रायल पे हैं। दोस्तों मेरे यहाँ पूरा मल्टी ब्रांड वर्कशॉप है। इंजन, सस्पेंशन, गियर बॉक्स, डेंटिंग पेंटिंग एंड स्पेयर पार्ट होलसेल पे मिलते हैं। यदि आपको संपर्क करना है तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं सोनी अलाइनमेंट अमरवाड़ा। और यदि किसी भी डाउट आ रहा है, किसी चीज़ में प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप मुझे यूट्यूब में कमेंट कर सकते हैं। मैं उस प्रॉब्लम को जल्द से जल्द सॉल्व करवाने की कोशिश करूँगा। अब अभी अपन ट्रायल में चल रहे हैं। गाड़ी हिचकोले मार रही है, देखिए कम ज़्यादा आरपीएम हो रहा है। ये चेक इंजन भी आया है। गाड़ी हिचकोले अभी भी मार रही है, मतलब ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। अब इसके बाद हम इसको स्कैन करके देखेंगे और हमें एग्जैक्ट रीज़न पता चल जाएगा कि गाड़ी में क्या दिक्कत था। जैसे अब मैं रीड फॉल्ट कोड करता हूँ। देखिए दोस्तों, P0303 मतलब सिलेंडर मिसफायर 3, मतलब ये जो कॉइल है ये ख़राब है। इसको अपन चेंज करेंगे तो ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। मैं आपको कॉइल भी बता देता हूँ कहाँ मैंने लगाया था, सेकंड से थर्ड में। देखिए दोस्तों, ये वाली जो कॉइल थी ये ख़राब थी। यदि दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा तो सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।